नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि CSPDSL का टाइपिंग टेस्ट 6 अगस्त को होने वाला है। इसमें हिंदी टाइपिंग रेमिंगटन गेल में लिया जाना है। तो हिंदी टाइपिंग रेमिंगटन गेल में होने के कारण बहुत सारे लोगों को काफ़ी परेशानियां हो रही हैं, जिनमें सबसे बड़ा परेशानी यह है कि जब वो मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो वहाँ पर काफ़ी सारे गलतियाँ आ रही हैं, मतलब रेड कलर का आ जा रहा है। तो दोस्तों इसी का समाधान मैं यहाँ इस वीडियो में दिखाया हूँ। आप देख सकते हैं, आपके सामने लाइव प्रूफ है कि यहाँ पर मैं जो टाइपिंग किया हूँ बिल्कुल भी यहाँ पर किसी भी प्रकार का रेड नहीं आया है, सब ग्रीन है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने मैं लाइव टाइपिंग करके बताऊंगा, यहाँ पर किसी भी प्रकार का गलती नहीं आएगा। और आप लोग में से जिसको भी टाइपिंग से संबंधित कोई भी परेशानियाँ आ रही हैं वो आप मेरे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए टाइपिंग स्टार्ट करते हैं।
तो देख सकते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर किसी भी प्रकार का गलती नहीं पाया गया है। मैंने यहाँ पर 100% सही टाइप किया है। यदि आप लोग में से किसी को भी ये पूरा सही टाइप करने नहीं आ रहा है, कुछ गलतियाँ हो रही हैं और कुछ परेशानियाँ आ रही हैं, तो आप मुझे मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी प्रॉब्लम आ रही है उनका सॉल्यूशन मेरे द्वारा दिया जाएगा। और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जितने भी टाइपिंग से रिलेटेड अभी मैं वीडियो डालूंगा वो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।